वेलकम टू बैक दोस्तों, स्वागत है आपका सत्यम इंटरव्यू स्टूडियो चैनल में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोगों को लगाना था ये पीवीसी पैनल टीवी यूनिट के। हमको ये राउंड भी काटना था और नीचे का राउंड भी काटना था। तो मेरे को बहुत समस्या आ रही थी कि मैं इसको राउंड कैसे काटूं, कैसे कटेगा, परफेक्ट आएगा कि नहीं, वो एक सबसे बड़ी दिक्कत थी। तो फिर मैंने एक दिमाग चलाया। सबसे पहले फिर मैंने काट लिया इसका एक फर्मा। जिस तरीके से हमको ये नीचे वाली राउंड काटना था उस तरीके से मैंने फर्मा काट लिया है। ये देख सकते हैं, मैंने एक बार चेक भी कर लिया था उसको, एकदम कोई दिक्कत नहीं, एकदम सही आ रहा है मेरा फर्मा। तो इसी तरीके से मैंने हमारे पीवीसी लूवर काट लिए हैं जो मैंने बुलवाए थे। 1 फीट वाला है हमारे साइज का। ऊपर का लगा मैंने फिर ऐसे अंदाज से ही काटा हुआ था, वो उसका फर्मा नहीं बना पाया। लेकिन इसका फर्मा बनाना जरूरी था, क्योंकि ये सामने दिखेगा ना तो इसमें फिनिशिंग चाहिए। तो इसीलिए हम लोगों ने नीचे वाले का फर्मा जरूरी समझा। तो परफेक्ट आ गया है, कोई दिक्कत नहीं। अगली वीडियो में आपको लगा के भी दिखाऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि सबसे पहले वीडियो आपके पास ही पहुंचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग।